एक बूढ़ा आदमी रोज अपने घर की खिड़की पर दाने रखता था। हर सुबह एक छोटी चिड़िया आती और वहीं बैठकर चहकती थी। वो दोनों जैसे पुराने दोस्त हो, बिना बोले समझते थे। एक दिन तूफान आया, खिड़की टूटी और चिड़िया गायब हो गई। आदमी रोज दाने रखता रहा, लेकिन वो कभी नहीं लौटी। कई साल बाद आदमी नहीं रहा। उसके बेटे ने पहली बार खिड़की खोली और वहां वही चिड़िया बैठी थी, चुपचाप, उसी जगह।